Good morning, friends. Today we are going to start with problem number 2. Refer to question sheet, final account of sole proprietor, problem number 2. What they have given under problem number 2, just we'll refer that. From the following particulars extracted from the books of G, prepare trading and profit and loss account and the balance sheet as at 31st March 19 after making the necessary adjustments. Now what they have given? G's capital account, liability, stock, opening stock, sales, sales return, purchases, purchase return. Now this is not a trial balance. They have given all the item one below the other. You have to identify which item is of trial balance debit and which item is of trial balance credit. And if you are not able to make it out properly, just make a rough trial balance in your answer sheet as a working note part and make a rough trial balance so that you don't make any kind of a mistake while posting the entries from a trial balance to trading P&L and a balance sheet. Now, G's capital account is a credit, that is a liability. Stock, opening stock is a debit item. Sales is a credit item. Sales return is a debit item. Purchase is a debit item. Purchase return is a credit item. Carriage inward is an expenses debit item. Rent debit item is an expenses. Salaries and expenses debit item. Sundry creditor, sundry debtors is an asset debit item. Sundry creditors is a liability credit item. Loan from Dena Bank Limited at 12% is a liability credit item. Interest paid is an expenses debit item. Printing and stationery is also an expenses debit item. Advertisement is an expenses debit item. Interest received is an income credit, trial balance credit item. Cash with Traders Bank Limited is an asset debit item. Discount received is an income credit item. Investment at 5% as on 1st April 18, that at the start of the year, is an asset debit item. Furniture at the start is an asset debit item. Discount allowed is an expenses debit item. General expenses is an expenses debit item. Audit fees is an expenses debit item. Fire insurance premium is also an expenses debit. Traveling expenses is also an expense debit. Postage and telegram is an expenses debit item. Cash in hand is an asset debit. Deposit at 10% as on 1st April 18, that at the start of the year, debit, that is an asset. And drawings is a withdrawal by a proprietor from the business, is a debit. It will be subtracted from capital. It is a debit item. Now, what are the adjustments they have given? Value of stock as on 31st March 19, that at the close of the year, is 3,93,000. This includes goods returned by customer as on 31st March 19 to the value of 15,000 for which no entry has been passed in the books. Now this is very very important. Kuch customers ne 15,000 rupay ka maal return diya jisko closing stock mein include kar liya hai lekin uski entry pass karna reh gayi. Yani 3,93,000 includes the goods which has been returned from the customer lekin the entry has not been passed in the books. Now what will be the general entry? करेक्शन एंट्री विल बी व्हाट जो आपने मिस कर गए तो गुड्स रिटर्न आया तो यू विल कॉल इट एज डेबिट व्हाट कम्स इन व्हाट इज बीन कम इन गुड्स रिटर्न यू कैन कॉल इट एज माल बेचा और माल वापस आ गया तो यू कैन कॉल इट एज सेल्स रिटर्न वर्किंग नोट में करना है आई डोंट हैव स्पेस इसीलिए मैं यहां कर रहा हूं बाद में मैं रब कर दूंगा गुड्स रिटर्न फ्रॉम कस्टमर goods return from customer, sales return account debit to sundry debtors. Customer is a sundry debtors. कितने के goods return आए? 15,000 rupees के goods आपके पास return आ गए. बराबर? तो closing stock में तो already included है.
लेकिन सेल्स आपने जो किया था, सेल रिटर्न हो गया, यानी सेल में से माइनस करना रह गया, अब आप माइनस करोगे क्योंकि गुड्स वापस आ गए, सेल कम हो गया। उसी तरह अब आपको कस्टमर से पैसा रिकवर नहीं करना है क्योंकि उसने माल रिटर्न दे दिया, तो सन्डे डेटर्स में से भी ये 15,000 रुपए आपको माइनस करने पड़ेंगे। तो पहला एडजस्टमेंट वी टेक पहले क्लोजिंग स्टॉक। क्लोजिंग स्टॉक में कोई भी एडजस्टमेंट नहीं करेंगे क्योंकि वो बोल रहा है कि ये जो माल रिटर्न आया वो ऑलरेडी स्टॉक में इंक्लूडेड है, तो फिर से आपको स्टॉक में इंक्लूड करने की जरूरत नहीं है। तो क्लोजिंग स्टॉक के दो पार्ट कहाँ पे लेंगे, डेबिट क्रेडिट, पहला तो यहां लेंगे ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट में, बाय क्लोजिंग स्टॉक। कितने का स्टॉक है आपके पास, उन्होंने दिया है ये 15,000 रुपए मिला के 3,93,000 इज योर स्टॉक। और सेकेंड एंट्री मैं यहां पे नीचे लिख रहा हूं, क्लोजिंग स्टॉक कितना है आपके पास, 3,93,000। तो ये आपका क्लोजिंग स्टॉक का एंट्री है। अब डेटर्स और सेल्स, इसमें इसका इफेक्ट देना पड़ेगा जो 15,000 के गुड्स रिटर्न आए। तो यहाँ पे सेल्स कितना दिया हुआ है, देखिए सेल्स, इफ यू लुक एट द ट्रायल बैलेंस व्हाट इज द सेल्स फिगर दे हैव गिवन, 14,48,000। ये 14,48,000 में से गुड्स रिटर्न फ्रॉम संडी डेटर, कितने का माल रिटर्न आया, 15,000 रुपए का आपको माल रिटर्न आ गया, बराबर। ये हो गया आपके पास 14,33,000, एम आई राइट, इज इट 14,48,000, यस, बराबर। उसके बाद सेकेंड इफेक्ट आपको डेटर्स में से माइनस करना है, सन्ड्री डेटर्स। देखिए तो सन्ड्री डेटर्स कितना दिया हुआ है आपको बैलेंसेस के अंदर, संडी डेटर्स कितने दिए हुए आपको, 1,20,000 के संडी डेटर्स दिए हुए, और उसमें से आपको गुड्स रिटर्न जिसकी एंट्री पास करना रह गई, गुड्स रिटर्न कितना है, 15,000 के गुड्स रिटर्न है, तो 1,05,000। तो देखिए एक मैंने माइनस किया सेल्स में से, यानी क्रेडिट साइड माइनस कर रहा हूं, यानी इफेक्ट दे रहा हूं डेबिट का, दूसरा आपको इफेक्ट देना है क्रेडिट का। यहाँ पे एसेट्स में से मैं माइनस कर रहा हूँ, एसेट इज अ डेबिट आइटम, डेबिट में से मैं माइनस कर रहा हूँ, यानी इसको इफेक्ट दिया क्रेडिट, तो वन इफेक्ट डेबिट, वन इफेक्ट क्रेडिट। तो आई हैव सबट्रैक्टेड फ्रॉम डेटर्स एंड आई हैव आल्सो सबट्रैक्टेड फ्रॉम सेल्स। तो ये हो गया आपका फर्स्ट एडजस्टमेंट। दूसरा एडजस्टमेंट क्या बोल रहा है, देखिए परचेज इंक्लूड फर्नीचर परचेज ऑन 1 जनवरी 2019 फॉर 10,000। परचेज में रॉन्गली फर्नीचर परचेज इंक्लूड हो गया, मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में बताया था कि परचेज और सेल विल इंक्लूड ओनली ट्रेडिंग आइटम्स, जो आप गुड्स बेचते खरीदते हो वही परचेज सेल में आने चाहिए, ना कि आपके एसेट परचेज सेल में आना चाहिए। तो यहाँ पे आपने एक एसेट परचेज किया है जो रॉन्गली आपके फर्नीचर में इंक्लूड हो गया, तो आपको वो रिमूव करना पड़ेगा। तो यहाँ पे टू फर्स्ट पार्ट विल बी ओपनिंग स्टॉक, इसके लिए मैं थोड़ा स्पेस छोड़ के नीचे लिख रहा हूं, टू परचेजेस। तो परचेजेस आपके बैलेंसेस में कितने दिए हुए हैं, देखिए बैलेंसेस में परचेज कितना दिया हुआ है, 12,15,500, 12,15,500। उसमें लेस करेंगे फर्नीचर परचेज, ये फर्नीचर परचेज रॉन्गली इंक्लूड हो गया है, कितना है फर्नीचर का परचेज, 10,000। तो ये 10,000 को विल सब्ट्रैक्ट, तो ये हो जाएगा आपका करेक्टेड फिगर 12,05,500। इज इट करेक्ट, इट इज 12,15,500। तो वी हैव सब्ट्रैक्टेड
फर्नीचर ऑलरेडी आपके पास कितने का है? फर्नीचर एट द स्टार्ट यू हैव 9000, दैट इज ऑन 1st April 18 दिया हुआ है आपको, प्लस एक और फर्नीचर परचेस किया, यू कैन कॉल इट एज एडिशन. ये एडिशन कब हुआ? 1st January 19, इफ आई एम नॉट रॉन्ग. इज इट 1st January 19? यस. 10,000. तो टोटल आपके पास फर्नीचर कितना हो गया? 19,000 का फर्नीचर आपके पास हो गया. इनर कॉलम में लिख रहा हूं क्योंकि डेप्रिसिएशन का इफेक्ट आपको देना है. तो फर्नीचर के दो इफेक्ट आपने दे दिए, एक आपने परचेज में से माइनस किया तो डेबिट में माइनस किया यानी क्रेडिट आ गया, और यहाँ पे फर्नीचर में ऐड किया यानी डेबिट में ऐड किया यानी डेबिट में इफेक्ट दिया. तो एक इफेक्ट क्रेडिट और एक डेबिट, तो फर्नीचर का एंट्री हो गया. देन डेप्रिसिएशन शुड बी प्रोवाइडेड ऑन फर्नीचर एट 10% पर एनम. बराबर, आपको डेप्रिसिएशन एट द रेट ऑफ 10% पर एनम प्रोवाइड करना है. इज देयर एनी अदर एसेट्स इन द प्रॉब्लम? फर्स्ट विल कैलकुलेट ऑन फर्नीचर. तो यहाँ पे पीएनएल का आइटम है डेप्रिसिएशन. तो डेप्रिसिएशन कैसा कैलकुलेट करेंगे? फर्नीचर पे कितना बोल रहा है? फर्नीचर पे वो बोल रहा है आपको डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करना है 10% पर एनम. तो आपको ओपनिंग फर्नीचर पे पूरा डेप्रिसिएशन चार्ज करेंगे, और एडिशन ड्यूरिंग द ईयर पे यू हैव एडेड द फर्नीचर ऑन 1st January 19, दैट मींस इट इज बीन यूज्ड फॉर जनवरी फरवरी मार्च. तो 3 months का डेप्रिसिएशन चार्ज करेंगे ये 10,000 पे. तो किस तरीके से कैलकुलेट होगा? 9,000 पे यू आर गोइंग टू चार्ज एंटायर डेप्रिसिएशन. रेट क्या है? 10%. और ये 10,000 रुपए पे आप चार्ज करोगे 10%, लेकिन कितने मंथ्स के लिए? सिर्फ 3 months के लिए. तो टोटल कितना होगा देखिए ये डेप्रिसिएशन? 9,000 पे 10% दैट इज 900, और 10,000 पे 10% इंटू 3/12 विल बी 250. तो टोटल डेप्रिसिएशन आपका कितना आ रहा है? 1150. 1150 रुपए आपका डेप्रिसिएशन आ रहा है. बराबर, तो ये 1150 का सेकेंड इफेक्ट सब्ट्रैक्ट फ्रॉम फर्नीचर डेप्रिसिएशन एट द रेट ऑफ 10% माइनस 1150. नेट इफेक्ट कितना आएगा देखिए, 1150 अगर आपने माइनस किए तो आपका नेट इफेक्ट आ रहा है 17,850. 17,850 is your net value of furniture as on 31st March 19. Then next is the loan account from Dena Bank in the books of G appears as follows. Dena Bank से आपने loan लिया है जो आपके balances में दिया है. अगर आप देखोगे तो balances में कितना दिया हुआ है देखिए, loan from Dena Bank Limited at 12% 1 lakh. यानी एट द क्लोज ऑफ द ईयर ऐसा बता रहा है बैलेंसेस कि आपने देना बैंक से 1 लाख रुपए लिया. तो क्या ये 1 लाख रुपए एट द स्टार्ट ऑफ द ईयर था, एट द मिडल ऑफ द ईयर था, या किस तरीके से था? तो उन्होंने उसका लेजर अकाउंट दिया है ताकि इन्फॉर्मेशन आपको मिल सके कि कितना अमाउंट कब लिया है, ताकि आप इंटरेस्ट उतने ही मंथ्स का चार्ज करोगे. तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यू कैन सी दैट के एट द स्टार्ट ऑफ द ईयर देना बैंक से, देखिए देना बैंक का लेजर अकाउंट दिया हुआ है समरी फॉर्म में, वहां पे क्रेडिट साइड दे रहा है 50,000. यानी एट द स्टार्ट ऑफ द ईयर आपका लोन कितना लिया था आपने? 50,000 का. फिर 31st March 19 को आपने और 50,000 रुपए दिए, यानी एट द एंड ऑफ द ईयर यानी लास्ट डे पे आपने और 50,000 रुपए दिए. वहां पे देखिए अगर देना बैंक का अकाउंट आप देखोगे तो वहां पे दे रहा है बाय बैंक. तो जनरल एंट्री क्या पास हुई होंगी? बैंक अकाउंट डेबिट टू देना बैंक लोन अकाउंट, यानी आपने देना बैंक के लोन में से 50,000 रुपए आपके बैंक में ट्रांसफर किए यानी लास्ट डे पे. तो ये जो 50,000 रुपए आपने लास्ट डे पे ट्रांसफर किए और लोन इस वजह से 1 लाख रुपए हो गया,
तो ये 50,000 रुपए पे आप लास्ट डे जो ट्रांसफर किया उस पर इंटरेस्ट चार्ज नहीं होगा, तो सिर्फ जो एट द स्टार्ट ऑफ द ईयर 50,000 थे उस पर इंटरेस्ट चार्ज होगा। तो 50,000 पे लोन का इंटरेस्ट क्या रेट से लिया हुआ है आपने, वो बोल रहा है 12%। तो 50,000 पे 12% कितना होगा, ₹6,000, यानी टोटल इंटरेस्ट विल बी ₹6,000। तो देना बैंक को आपको ब्याज कितना देना है, 6,000 रुपए देना है। अब वो क्या बोल रहा है, अगर आप आपका बैलेंसेस देखेंगे तो वहां पे बोल रहा है इंटरेस्ट पेड ₹4,500। नाउ इफ यू लुक एट एडजस्टमेंट नंबर 6, उन्होंने एडजस्टमेंट नंबर 6 पे क्या दिया हुआ है, देखिए इंटरेस्ट पेड इंक्लूड 3,000 पेड टू देना बैंक। अब ये वर्किंग नोट थोड़ा समझने की कोशिश करिए, ये वर्किंग नोट आई होप यू हैव कॉपीड। अभी मैं नेक्स्ट वर्किंग नोट के बारे में बता रहा हूँ, इंटरेस्ट के बारे में आप लोगों को बता रहा हूँ। देखिए आपके बैलेंसेस में इंटरेस्ट कितना दिया हुआ है, इंटरेस्ट गिवन इन बैलेंसेस, और यू कैन कॉल इट एज अ गिवन इन ट्रायल बैलेंस टू मेक इट मोर प्रिसाइज, 4,500 रुपए आपको दिए। एडजस्टमेंट नंबर 6 में क्या बोल रहा है कि इंटरेस्ट पेड इंक्लूड, यानी इसमें देना बैंक के 3,000 रुपए है, यानी इंटरेस्ट पेड टू देना बैंक ये 4,500 में कितने हैं, 3,000। इसका मीनिंग क्या है कि 4,500 में 3,000 देना बैंक का ब्याज है, तो बाकी का 1,500 रुपए कोई और इंटरेस्ट होगा, अदर इंटरेस्ट, हो सकता है क्रेडिटर ने इंटरेस्ट चार्ज किया होगा या कोई भी इंटरेस्ट जो आपने पर्सनल लिया होगा या फिर बिजनेस पर्पस के लिए दूसरी जगह से, जो आज जीरो है, पैसा आपने पूरा दे दिया इसलिए बैलेंसेस ट्रायल बैलेंस में नहीं दिख रहा है, तो वो पैसों का इंटरेस्ट आपने पे किया होगा, तो उसका इंफॉर्मेशन तो नहीं दिया हुआ है, तो अपन क्या एज्यूम करेंगे, अदर इंटरेस्ट। तो 4,500 रुपए में 3,000 रुपए देना बैंक का ब्याज है, बराबर। अब देना बैंक का जब एक्चुअल ब्याज कैलकुलेट कर रहे हैं तो कितना आ रहा है, एक्चुअल इंटरेस्ट पेएबल टू देना बैंक, एक्चुअल इंटरेस्ट पेएबल टू देना बैंक कितना आ रहा है, 1/4/18 को आपने 50,000 रुपए लिए थे, तो 50,000 रुपए पे 12% के हिसाब से 6,000 रुपए ब्याज आ रहा है। दूसरा आपने 50,000 रुपए 31 मार्च 2019 को लिया था, तो इस पे इंटरेस्ट चार्ज नहीं होगा, बराबर, क्योंकि बुक्स वही डे पे क्लोज कर रहे। तो टोटल इंटरेस्ट देना बैंक को देना कितना आता है, देना बैंक को देना कितना आता है, ₹6,000। मगर आपने देना बैंक को ब्याज 3,000 रुपया ही दिया है, देना कितना आ रहा है बल्कि 6,000, आपने दिया कितना है 3,000, तो टोटल इंटरेस्ट आउटस्टैंडिंग पेएबल टू देना बैंक कितना होता है, 6,000 देना है, 3,000 दिया है, तो 3,000 इज आउटस्टैंडिंग, तो यू राइट ओवर हियर प्लस आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट टू देना बैंक कितना, 3,000, आपको देना 6,000 है, दिया 3,000 है, तो 3,000 रुपए आपके आउटस्टैंडिंग, तो आपका टोटल इंटरेस्ट देना कितना बनता है, 7,500 रुपए आपको इंटरेस्ट देना है। एक्रुअल प्रिंसिपल के हिसाब से आपने 4,500 रुपए इंटरेस्ट दिए बल्कि देना 7,500 है, कैसे, 4,500 में 3,000 देना बैंक का ब्याज है, 1,500 रुपए दूसरे का ब्याज है, देना बैंक को आपको 6,000 देना है ब्याज, आपने 3,000 दिया तो 3,000 बकाया है, तो टोटल इंटरेस्ट पेएबल टू देना बैंक 6,000 प्लस अदर इंटरेस्ट 1,500, टोटल इंटरेस्ट 7,500। तो ये इंटरेस्ट का एंट्री आपके लिए एक्सपेंडिचर है, तो कहाँ लेंगे, आप लेंगे आपके पीएनएल के डेबिट में टू इंटरेस्ट, बराबर। इंटरेस्ट कितना इनर कॉलम में मैं लिख रहा हूं, देना बैंक 3,000, इंटरेस्ट पेड देना बैंक 3,000, अदर्स
1500 और यहाँ पे मैं लिखूंगा प्लस आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट टू देना बैंक, 3000 दे दिया है, 3000 देना बाकी है, ये कितना, ये भी ये भी हाउ मच, 3000 जो मैंने वर्किंग नोट में लिखा है। तो यहाँ पे आप लिखोगे वर्किंग नोट नंबर टू, और हियर यू कैन राइट डाउन, आई एम राइटिंग आउटसाइड बिकॉज आई डोंट हैव मच स्पेस, तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूं रिफर वर्किंग नोट नंबर टू, बराबर। यहाँ पे क्या था, वर्किंग नोट नंबर वन, बराबर। तो ये कितना आ जाएगा टोटल इंटरेस्ट, 7500, 3000 दे दिया है, 3000 देना बाकी है, 1500 रुपए किसी और चीज का इंटरेस्ट है, जो हो गए 7500। अब ये 3000 का सेकंड इफेक्ट, 3000 का सेकंड इफेक्ट क्या लेंगे, इट इज अ लायबिलिटी, बराबर। तो यहाँ पे आई कैन ऐड इट टू लोन टू देना बैंक, तो मैं यहाँ पे ऐड कर दे रहा हूं लोन टू देना बैंक। मैंने आपको कल भी बताया था, अलग से भी लिख सकते हो या आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट। देना बैंक को लोन देना है 1,00,000, उसमें देना 3000 रुपए इंटरेस्ट बकाया है, टोटल हो गया 1,03,000 रुपए आपके, इज इट ओके। तो टोटल अमाउंट पेबल टू देना बैंक विल बी 1,03,000, फाइन। तो हियर यू कैन राइट डाउन वर्किंग नोट नंबर टू, तो ये हो गया। आपका इंटरेस्ट का भी एडजस्टमेंट यू हैव कंप्लीटेड। नाउ व्हाट इज द नेक्स्ट वन, एडजस्टमेंट नंबर 5 पे आते हैं। सन्डरी डेटर इंक्लूड 20,000 ड्यू फ्रॉम रॉबर्ट एंड सन्डरी क्रेडिटर्स इंक्लूड 10,000 ड्यू टू हिम। इसका मीनिंग क्या है कि रॉबर्ट से 20,000 लेने हैं और रॉबर्ट को 10,000 रुपए देने हैं, समझ रहे हो बात, ऐसा हो सकता है क्या? बिल्कुल हो सकता है। एक ही आदमी को आपने माल भी बेचा है और उससे आपने कुछ दूसरा माल खरीदा है, तो आपको उसको 20,000 रुपए देने हैं और उससे 10,000 रुपए आपको लेने हैं, सॉरी 20,000 रुपए इंक्लूडेड इन डेटर्स यानी 20,000 रुपीज रॉबर्ट से लेने हैं और 10,000 रुपीज आपको रॉबर्ट को देने हैं। तो क्या आप ऐसा करोगे, पहले रॉबर्ट को बोलेंगे कि 20,000 रुपए भाई तू लेके आ क्योंकि हमको तेरे से 20,000 लेने हैं, तो पहले तू 20,000 लेके आ और फिर हम उसमें से 10,000 रुपए तेरे को देंगे, तो सुबह में 20,000 रुपए ला, हम शाम में तेरे को उसमें से 10,000 रुपए देंगे। आप ऐसा करोगे क्या? कोई भी नहीं करेगा। इसमें क्या होगा, आप नेट अमाउंट लेन देन करोगे। तो क्या हो रहा है, 20,000 लेना है और 10,000 रुपए देना है, तो आप सिंपल हिसाब कैसा करोगे, आप सामने वाले को बोलोगे कि तेरा अमाउंट जो तुझे हमसे लेना है वो काट के बाकी का पैसा दे दे। तो कितना हो रहा है, उससे 20 लेना है और आपको 10 देना है, तो वो आपको कितना देगा, नेट बैलेंस 20 काट के 10 दे देगा, तो 10,000 रुपीज क्या होंगे, आपके क्रेडिटर्स में से भी माइनस होंगे और डेटर्स में से भी माइनस होंगे। तो डेटर्स में नेट कितने रह जाएंगे, 10 माइनस कर दे रहे, तो रॉबर्ट से लेने 20, तो 10 माइनस कर दिए तो रॉबर्ट से अब लेने कितने रहेंगे 10, और क्रेडिटर्स में से 10 माइनस कर रहे तो रॉबर्ट को आपको देने थे 10, लेकिन क्रेडिटर्स में से आपने 10 माइनस कर दिए तो आपको रॉबर्ट को अब कुछ भी नहीं देना है। तो नेट इफेक्ट कैसा होगा, क्रेडिटर्स में से 10,000 माइनस और डेटर्स में से 10,000 रुपीज माइनस। तो डेटर्स में से वी विल माइनस रिसीवेबल फ्रॉम रॉबर्ट, कितना, माइनस 10,000, तो ये हो जाएंगे आपके 95,000। उसी तरह यहां पे सन्डी क्रेडिटर्स, देखिए सन्डी क्रेडिटर्स आपके कितने हैं, सन्डी क्रेडिटर्स आपको बैलेंसेस में दिए हुए 74,000। आपको अब रॉबर्ट से पैसा मिलने वाला नहीं है, सॉरी अब रॉबर्ट को पैसा देना नहीं है, पेएबल टू रॉबर्ट, रिसीवेबल फ्रॉम रॉबर्ट, पेएबल टू रॉबर्ट 10,000। तो अब नेट कितने रह गए, 64,000, बराबर। आई हैव रिटन दिस इन द इनर कॉलम बिकॉज देर मे बी सर्टन एडजस्टमेंट एज रिगार्ड्स टू बैड डेट और प्रोविजन फॉर बैड डेट, वी विल रीड दैट।
तो आपका एडजस्टमेंट नंबर 5 भी कंप्लीट हो गया, एडजस्टमेंट नंबर 6 भी कंप्लीट हो गया. नाउ रिफर एडजस्टमेंट नंबर 7. व्हाट इट हैज बीन गिवन, इंटरेस्ट रिसीव्ड रिप्रेजेंट 1000 फ्रॉम द डेटर्स एंड द बैलेंसेस ऑन इन्वेस्टमेंट एंड डिपॉजिट. इंटरेस्ट रिसीव्ड, इंटरेस्ट रिसीव कितना है 7250 बराबर. आई होप यू हैव कॉपीड एडजस्ट वर्किंग नोट नंबर 2. ये वर्किंग नोट नंबर आपका कौन सा है, सेकेंड. मैं ये रब कर रहा हूं और अब आ रहा हूं एडजस्टमेंट नंबर 7 और उसका वर्किंग नोट में बना रहा हूं. जस्ट कॉपी दिस. अब मैं बना रहा हूं वर्किंग नोट नंबर 3. Now, what is a working note number 3? Interest received. अब interest received कितना दिया हुआ है आपके balances में, 7250. अब वो क्या बोल रहा है, इस 7250 में वो बोल रहा है interest received represent 1000 from the debtors. डेटर्स से आपने 1000 रुपए का इंटरेस्ट रिसीव किया होगा. हो सकता है कि वो डेटर्स ने आपको पेमेंट लेट दिया, इसीलिए आपने इंटरेस्ट 1000 रुपीज उससे रिकवर किया. जैसे इंटरेस्ट पेड में आपके 1500 रुपीज आपने किसी और को पे किया था, तो यहाँ से भी जैसे कि क्रेडिटर्स को पे किया होगा, तो यहाँ पे इंटरेस्ट रिसीव में वो बोल रहा है कि 7250 में 1000 रुपए जो है वो आपने डेटर्स से ब्याज रिसीव किया है. ये कोई एरर नहीं है. You don't have to minus from these and include in sundry debtors. It says that कि ये interest के अंदर 1000 रुपए जो है वो आपने debtors से ब्याज लिया है. debtors से ब्याज क्यों लेंगे, क्योंकि हो सकता है उसने late payment किया है, तो इसलिए आपने 1000 रुपीज उससे recover किया. तो ये इसका meaning क्या है कि इस interest receive में receive from debtors कितना है, 1000 रुपए. और आगे क्या बोल रहा है एडजस्टमेंट नंबर 7 में, इंटरेस्ट रिसीव रिप्रेजेंट रुपीज 1000 फ्रॉम सन्डी डेटर एंड द बैलेंस ऑन इन्वेस्टमेंट एंड डिपॉजिट. बाकी का ब्याज कितना, 6250 इज रिसीव्ड ऑन इन्वेस्टमेंट एंड डिपॉजिट. अब ये क्यों दी हुई है इंफॉर्मेशन, तो ये तो डिपॉजिट और इन्वेस्टमेंट देखने के बाद ही पता चलेगा कि ये इन्वेस्टमेंट और डिपॉजिट आपने कब किया था और उस पर ब्याज कब मिलना, कितना मिलना चाहिए था. तो अगर आप बैलेंसेस रिफर करोगे तो यू कैन सी दैट वहां पे दिया हुआ है इन्वेस्टमेंट एट 5% एज ऑन 1st April 18. यानी ये जो इन्वेस्टमेंट आपने किया था एट द स्टार्ट ऑफ द ईयर किया था, कितने का इन्वेस्टमेंट किया था, 25000 रुपए का. क्या रेट से किया था, 5%. और उसके अलावा अगर आप उसी बैलेंसेस में नीचे देखोगे तो वहां पे बोल रहा है डिपॉजिट एट 10% एज ऑन 1st April 18. वो भी 1.5 लाख रुपए कब किए थे, एट द स्टार्ट ऑफ द ईयर, लेकिन क्या रेट से, 10%. तो आपको इस इन्वेस्टमेंट और डिपॉजिट पे ब्याज कितना मिलना चाहिए था और मिला कितना, मिलना कितना चाहिए था वो कैलकुलेट करेंगे, मिला कितना वो यहाँ पे दिया हुआ है. तो मिलना कितना चाहिए एक्चुअली, इंटरेस्ट एक्चुअली रिसीवेबल कितना, इन्वेस्टमेंट क्या रेट से हुआ है, 5%, 25000 एट द स्टार्ट ऑफ द ईयर, 5% इन्वेस्टमेंट. तो कितना, 25000 पे 5% पूरे साल भर का, क्योंकि दिया हुआ है 1/4/18. उसी तरह डिपॉजिट पे 10%, कितने का डिपॉजिट है, 1,50,000. एम आई राइट, यस. तो 25000 पे 5% होगा आपका 1250 और 1.5 लाख पे 10% होगा 15000. तो आपको डिपॉजिट और इन्वेस्टमेंट पे ब्याज मिलना चाहिए था
16,250, लेकिन एक्चुअली में रिसीव हुआ है सिर्फ 6,250। मिलना कितना चाहिए था? 16,250, क्योंकि 7,250 में 1,000 रुपए डेटर से ब्याज दिया हुआ और बाकी का इन्वेस्टमेंट और डिपॉजिट पे। तो इन्वेस्टमेंट और डिपॉजिट पे आपको इतना ब्याज मिलना चाहिए था, लेकिन मिला इतना। तो 16,250 माइनस 6,250 यानी 10,000 रुपए आउटस्टैंडिंग है, प्लस इंटरेस्ट रिसीवेबल। इंटरेस्ट रिसीवेबल कितना? 10,000। तो आपके पीएनएल में टोटल इंटरेस्ट कितना आना चाहिए? 1,000 प्लस 6,250 प्लस 10,000, टोटल आना चाहिए 17,250। इतना ब्याज आपके पीएनएल के क्रेडिट में आना चाहिए, और इंटरेस्ट रिसीवेबल का सेकेंड इफेक्ट आएगा आपके बैलेंस शीट के एसेट में। जस्ट कॉपी दिस। ये आपका वर्किंग नोट नंबर 3। सो इंटरेस्ट रिसीवेबल कहां पे आएगा, या इंटरेस्ट रिसीव इज एन इनकम, पीएनएल के क्रेडिट में आएगा। आई होप यू हैव कॉपीड अ वर्किंग नोट। तो इंटरेस्ट रिसीव आपके पीएनएल के क्रेडिट में आएगा। क्या लिखेंगे आप? यहाँ पे स्पेस छोड़ रहा हूं जीपी के लिए, यहां लिख रहा हूं बाय इंटरेस्ट रिसीव। कितना दिया हुआ है आपको पीएनएल में? 72, सॉरी बैलेंसेस में 7,250 प्लस इंटरेस्ट रिसीवेबल। ब्रैकेट में लिखेंगे वर्किंग नोट नंबर 3, कितना? 10,000, और टोटल हो रहा है आपका 17,250, और 10,000 रुपए का सेकेंड इफेक्ट आप देंगे यहां पे। यू कैन ऐड अंडर डिपॉजिट एंड इन्वेस्टमेंट, और अदरवाइज यू कैन राइट इट सेपरेटली, इंटरेस्ट रिसीवेबल कितना आउटर कॉलम में? 10,000। ठीक है, तो 10,000 का एक इफेक्ट पीएनएल क्रेडिट, दूसरा इफेक्ट रिसीवेबल है इसलिए बैलेंस शीट एसेट। तो यू हैव कंप्लीटेड विद एडजस्टमेंट नंबर 7। देन यू कम अप विद एडजस्टमेंट नंबर 8। एडजस्टमेंट नंबर 8 में क्या दे रहा है देखिए, प्रोवाइड फॉर इंटरेस्ट पेएबल टू देना बैंक एंड द इंटरेस्ट रिसीवेबल ऑन इन्वेस्टमेंट एंड डिपॉजिट, दिस वी हैव ऑलरेडी डन अंडर इंटरेस्ट पेएबल एंड इंटरेस्ट रिसीवेबल। उसके बाद मेक प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेब्ट एट 5% ऑन द बैलेंसेस अंडर डेटर्स, नो सच प्रोविजन नीड टू बी मेड फॉर डिपॉजिट। बराबर 5% आपको डेटर्स पे प्रोविजन करना है बैड डेब्ट का। ऑलरेडी आपने डेटर्स कैलकुलेट किए 95,000, उस पर 5% आपको प्रोविजन करना है। तो कितना आएगा यहाँ पे? वी विल राइट डाउन लेस रिजर्व फॉर डाउटफुल डेब्ट्स ब्रैकेट में न्यू, और क्या? एट द रेट ऑफ 5%। तो 95,000 पे 5% कितना आएगा? 4,750। और अब मैं लिखूंगा इसको आउटर कॉलम में 90,250 आपका बैलेंस आ रहा है एसेट्स में। और इसका सेकेंड इफेक्ट कहां दूंगा मैं? आपके प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। टू रिजर्व फॉर डाउटफुल डेब्ट्स न्यू 95,000 पे 5% 4,750, ये हो गया आपका आरडीडी। आई हैव कंप्लीटेड विथ ऑल द एडजस्टमेंट, नाउ कम अप विथ योर बैलेंसेस। जो ट्रायल बैलेंस जिस तरीके से जैसे उस हिसाब से उन्होंने दिया हुआ है,
बट यहाँ पे एक्चुअली ट्रायल बैलेंस नहीं किया हुआ है, सिर्फ बैलेंसेस दिए हुए। जीस कैपिटल अकाउंट आपके लाइबिलिटीज, जीस कैपिटल इनर कॉलम में लिखेंगे क्योंकि प्रॉफिट और ड्रॉइंग्स के इफेक्ट आपको देना है। 5,40,500। सेकेंड क्या बोल रहा है देखिए, स्टॉक ओपनिंग स्टॉक 2,34,000। इज इट 2,34,000? इसके बाद सेल्स आई हैव ऑलरेडी टेकन, देन सेल्स रिटर्न वी विल सब्ट्रैक्ट लेस सेल्स रिटर्न, ये एक्चुअल सेल्स रिटर्न -43,000। इज इट -43,000? यस। ये कितना आ जाएगा? 13,90,000। उसके बाद यू हैव परचेज, वी हैव टेकन परचेज, देन देयर इज अ परचेज रिटर्न लेस परचेज रिटर्न, कितना है भाई परचेज रिटर्न? परचेज रिटर्न आपको दिया हुआ है 29,000। 29,000 ये कितना आएगा? 12,05,500 -29,000, तो ये हो जाएगा 11,76,500। 11,76,500। उसके बाद है आपका कैरेज इनवर्ड 93,000। टू कैरेज इनवर्ड 93,000। उसके बाद है टू रेंट 28,500। देन रेंट हो गया। उसके बाद है सैलरीज 46,500। is a salaries. Then you have debtors, you have already taken, creditors, you have already taken, loan from Dena Bank, you have taken, interest paid, you have taken, 3,000 plus 1,500, that is 4,500, और ये आपका adjustment. Then, printing and stationery, 17,000. Printing and stationery 17,000. Then advertisement 56,000. Then interest received we have already taken, outstanding the cash with Traders Bank Limited, that is a bank balance 40,000. Bank balance 40,000. Iske baad discount received is an income. Discount received, कितना रिसीव है डिस्काउंट? 14,950। उसके बाद है इन्वेस्टमेंट एट 5% एज ऑन 5% इन्वेस्टमेंट, उसका इंटरेस्ट आउटस्टैंडिंग दे दिया है 25,000। देन फर्नीचर वी हैव टेकन, डिस्काउंट अलाउड 37,700। देन जनरल एक्सपेंसेस how much? 19,600. Then audit fees
audit fees, 3,500. Then fire insurance premium. Fire insurance premium, 3,000. Then traveling expenses, 11,650. Then postage and telegram, 4,350. Cash in hand asset, 1,900. Then 10% deposit, 10% deposits, 1,50,000. And last drawings, less drawings, how much drawings? 50,000. That's it. We tally now all the accounts, GP वगैरह कैलकुलेट करेंगे. पहले आपका ग्रॉस प्रॉफिट कितना आ रहा है. क्रेडिट साइड का टोटल 13,90,000 + 3,93, 17,83,000 माइनस 2,34,000, 11,76,500 यहाँ पे आ रहे हैं. ग्रॉस प्रॉफिट कैरी डाउन 2,79,500. बाय ग्रॉस प्रॉफिट ब्रॉट डाउन 2,79,500. Well, now credit का total कितना है? Credit का total है 3,11,700. Debit का total 11,50,7,500. 8,750, 26,000, 17,000, 56,000, 96,000, 8,500, 3,000, 11,650, + 4,350. What is the profit? 3,11,700 minus 241,200, 70,000. This is net profit. Right. Net profit. Balancing figure. 70,000. Total 3,11,700. Add net profit. Plus 70,500. Total 5,61,000. देखिए तो बैलेंस शीट टैली हो रहा है क्या? जस्ट सी टू इट.
5,61,000 plus 1,03,000 plus 64,000. 7,28,000 is a total of liabilities. See whether the asset has same total. 1,50,000, 90,250 plus 1,900 plus 40,000 plus 3,93,000. Yes, the balance sheet is getting tallied. 7,28,000. So this is all about problem number 2. Just go through it, and if you have any doubt, please ask me. Furniture ho gaya, investment, deposits, cash in hand, bank balance, closing stock. This side, lease capital, audit fees, fire insurance, traveling expense, postage, net profit, gross profit, interest received, discount received. Here, so this is all about problem number 2. Just copy this, and if you have any doubt, please ask. I have enough.